हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब। आज आपके भाई के पास है हैंड फ्री आईफोन की ओरिजिनल, तो साउंड भी आपको सही क्लियर आएगा। और आज का मिशन थोड़ा सा चेंज है, आपको बता देते हैं। तो बड़ी हिम्मत करके भाई आपके लिए मिशन स्टार्ट किए। ये बॉक्स है, इसमें हमने करनी है कुछ शॉप से डोनेशन इकट्ठी इंशाल्लाह अगर हमें मिलती है, और उससे फिर हम करेंगे गरीबों की मदद। तो सबसे पहले हम खुद इसमें कुछ डालते हैं और उधर से स्टार्ट लेते हैं। तो ये जी बॉक्स है, ये कुछ पैसे हम अपने पास इसमें डाल देते हैं ताकि लोगों को मोटिवेशन भी मिल जाए और हमारा भी हिस्सा डाल दिए। अच्छा जी गाइस, तो ठीक है, सफ़र को करते हैं शुरू और दिखाते हैं फिर आज कितनी डोनेशन कलेक्ट होती है और क्या कर पाते हैं। तो जी ये अंदरून पिंडी के हालात हैं और राइड है, रश है, इतवार का दिन है। गोल मंडी से हम निकल लें, यहाँ भी काफ़ी शॉप्स थी, महल्ले में भी थी, लेकिन हमने प्रेफर किया कि मार्केट से स्टार्ट किया जाए जिनकी अर्निंग भी ज़्यादा। ये देखें, ये भाई ने भी सुजुकी रखा हुआ है, लाइट बड़ी हैवी लगवाई हुई है बैक पे, और सारे ही तैयार है। आगे वार्डन वाले भी हमारा इंतज़ार कर रहे हैं, अगली नंबर प्लेट नहीं है, लाइन में आ रहे हैं। तो भाई ने वो भी लगाए हुए सेफ गार्ड बाइक को। तो अभी मेन मार्केट को टारगेट करेंगे क्योंकि उनकी अर्निंग भी थोड़ी बेहतर होती है, तो वो कुछ ना कुछ हो सकता है दे दें। तो मार्केट आ गया है, अब कोई स्क्रिप्ट तो मुझे पता नहीं कि बोलना क्या है। देखते हैं, उतरते हैं डब्बा लेके और पहली भीख मांगते हैं। तो ये रही हमारी फर्स्ट शॉप और पहला टारगेट। और यहाँ पे पुलिस वाले अंकल बैठे हुए हैं, जाना था। तो अब यहाँ की बाइक लगाते हैं और इनमें से किसी भी शॉप पे रैंडमली जाते हैं। काम नहीं कराना। बाइक हो गया बंद। अब ये है पहली शॉप, इन भाई के पास जाते हैं। भाई लग रहे तो मॉडर्न हैं, देखते हैं क्या कहते हैं। अस्सलाम, क्या हाल है भाई? ठीक है, वीडियो बन रही है। अच्छा, मैं पैसे कलेक्ट करता हूँ और एंड पे वीडियो पैसे कलेक्ट करता हूँ, डोनेशन, और मतलब ना वो उन डोनेशन की किसी गरीबों की मदद करता हूँ। तो आप उसमें कुछ देना चाहेंगे? तो पहले ही हमारी शॉप थी और वहाँ से कुछ मिल गया। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। यूट्यूब पे आप जी जी, क्या नाम है? नबील कुरैशी ब्लॉग, नबील कुरैशी ब्लॉग नबील और कुरैशी? हाँ, और ट्रैवल जर्नी विद नबील। बहुत शुक्रिया। तो अभी हमारी फर्स्ट शॉप हो गई है और अल्हम्दुलिल्लाह पहली इसमें हमें मिली है। तो आगे चलते हैं और देखते हैं कि और लोग। अच्छा, तो शॉप के ओनर आप हैं? और आप दीजिए, कॉल बंद कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। चलो भाई वीडियो बन रही है, मैं पैसे कलेक्ट करता हूँ और एंड पे गरीबों की मदद करता हूँ। इससे रिलेटेड आपको डोनेशन करना चाहेंगे? हिम्मत थोड़ी करनी पड़ती है, लोग इस तरह देखते हैं ना कि जैसे आप पता नहीं क्या कर रहे हो। तो अभी हमने सिर्फ 2 शॉप्स को ही टारगेट किया और उसमें से एक से हमें मिल गया, एक से हमें रिजेक्शन मिली है। बैठे हैं। अस्सलाम, अगर वीडियो बना रहा हूँ कोई मसला तो नहीं है? अच्छा, मैं ना क्या कहते हैं वीडियो कंटेंट बनाता हूँ यूट्यूब पे, पैसे कलेक्ट करता हूँ और एंड पे गरीबों की मदद करता हूँ। तो इससे रिलेटेड अगर आप कोई डोनेशन या कुछ करना चाहें, जो आपकी मर्ज़ी हो। अच्छा, जो कोई मसला नहीं, थैंक यू। अस्सलाम भाई, वीडियो बना रहा हूँ, कोई मसला तो नहीं है? मैं यूट्यूब पे वीडियोस बनाता हूँ, डोनेशन कलेक्ट करके एंड पे गरीबों की मदद करता हूँ। तो उससे रिलेटेड अगर आप कोई डोनेशन करना चाहें। चले ठीक है, कोई मसला नहीं, थैंक यू। तो वही बात होती है कि ट्रस्ट इश्यूज होते हैं और कोई मसला नहीं, हिम्मत नहीं आदमी। अच्छा, तो ये थोड़ा सा आगे नेक्स्ट मार्केट टाइप सी है, मोटिवेशन भी आ जाएगी। ये कोई न्यू शॉप लग रही है हेलमेट वगैरह की, चलो जाते देखते हैं। अच्छा, क्या हाल है भाई, ठीक हो? ये शॉप आपकी अपनी है? अपनी शॉप है या कम है? अच्छा, मैं वीडियो बनाता हूँ यूट्यूब पे ना, मैं शॉप से यानी डोनेशन वगैरह इकट्ठी करके एंड पे किसी के गरीब की मदद करता है वो। तो उससे रिलेटेड अगर आप कोई डोनेशन करना चाहो, कुछ भी जो आपका दिल है, इजीली। कोई मसला, थैंक यू जी। अच्छा भाई, वीडियो बना रहा हूँ, कोई मसला तो नहीं है? ये जो लगा हुआ है, आप शॉप के ओनर हैं?
अच्छा, मैं इतना डोनेशन कलेक्ट करके एंड पे गरीबों की मदद करता हूँ। मेरा यूट्यूब पे चैनल है, तो उससे रिलेटेड अगर आप जो भी इजीली कोई कुछ देना चाहें, कोई मसला। आसान भाई, वीडियो बना रहा हूँ, कोई मसला तो नहीं है? वीडियो बना रहा हूँ, कोई मसला तो नहीं है? ये शॉप आपकी अपनी है? अच्छा, मैं वीडियो बनाता हूँ, मेरा यूट्यूब पे चैनल है, मैं डोनेशन इकट्ठी करके एंड पे गरीबों की मदद करता हूँ, तो आप इजीली जो कुछ अगर देना चाहे, कोई मसला नहीं। थैंक यू। अच्छा, शॉप ओनर कौन है? कितने का है? शॉप ओनर इधर नहीं है, काम की है। अच्छा, चलो ठीक। तो इन शॉप का इशू ये है कि यहाँ पे ऑनर ही नहीं मौजूद, तो वो फिर ऑनर की इजाज़त के बगैर वो किसी कुछ नहीं कर सकते, तो इसके लिए अच्छा दिल शॉप वीडियो बना रहा हूँ, मसला तो नहीं है? मैं क्या वीडियो बना रहा हूँ, मसला तो नहीं है? मैं वीडियोस बनाता हूँ ना, यानी डोनेशन शॉप से डोनेशन कलेक्ट करके ना एंड पे एक मदद करता हूँ, तो वीडियो अगर आप उससे कोई हेल्प करना चाहे, कुछ नहीं समझे? चले ठीक है। तो डोनेशन वाला तो बड़ा रोला हो गया, ठीक है, कोई भी नहीं कर रहा, तो अभी कंटेंट को यहीं से स्विच करते हैं, नहीं ज़्यादा। तो काम हमारा नेकी कमाने का सोचा था कि आगे लोगों को यानी लिफ्ट वगैरह देंगे, मदद करेंगे। इससे ये भाई आ रहा है, इसने आ दिया था, तो इसको बिठाते हैं, आगे तक छोड़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम। बैठ जी, कहाँ जाना है? सदर। बैठ भाई वो होते हैं सदर, और कोशिश करते हैं कि आज हम 5 बंदों को लिफ्ट से कोई नेकी कमाल है, आज कंटेंट भी बन जाएगा। और फिर सीन ये है कि फिर आगे आपको राइट दिखाना तो वो अपनी यानी रिहाइश की तरह सदर है। सदर पे रिहाई जो इधर ऊपर है, अच्छा और ये क्लासे भी बना के हम देख सकते हैं। वहाँ से अच्छा, अभी एक दुकान आती है ना, वहाँ तक चलने लगता है। हाँ सही है। से भी बनाते हैं और नहीं, बेहतरीन है, अपना काम जो होता है ना सबसे अच्छा होता है। तो जो है क्या कहते हैं, सदर अभी किस काम से जा रहे अभी थे? सदर वही सेल करने के लिए जा अच्छा तो यानी शॉप, अच्छा तो यानी शॉप पे भी सेल करते हो और वैसे भी? सही है, अच्छी बात है। वालिद साहब है उधर है, साथ ही होते हैं, वो दुकान पे होते होंगे, वो भाई वगैरह कोई? अच्छा वो भी साथ ही इसी तरह का? सही है, मेरा देखो घर बैठने से मारने से तो अच्छा है ना, बंदा अपना काम कर रहा, कमा रहा है। अच्छा, भाई को उतारते हैं और पूछते हैं भाई से कि अगर बोले तो ठीक है। ओके सर, अल्लाह हाफिज़। बहुत मिला, बहुत अच्छा लगा। शुक्रिया। तो गाइस मेसी हमने ये की कि वो डब्बे से नहीं दी, कुछ भाई को हमने दे दिया, और वीडियो भी उसकी नहीं बनाई, कि हर बंदा अपनी मेहनत से कमा रहा होता है। शायद आपने स्टोरी सुनी हो, अगर आपको आवाज़ आ रही हो कि वो मतलब बता रहा था वो आलू पराठे बेचने जा रहा था, पहले उसको लिख लिया, और क्या पता आज इस बंदे की मदद होनी थी, आज कुछ ऐसा ही था। तो वो मैंने खोला भी नहीं, ना पैसे उसको बताए ना दिखाए कि यार मतलब अच्छा नहीं लगता ना, और मैंने वीडियो भी नहीं बनाई उसकी, क्या पता कल का था वो आया वो क्लिप के उसको डब्बा में दे रहा था। बहरहाल तो ये जिस मकसद से मैं निकला था थोड़ी बहुत वो होगी, तो अभी इस चीज़ को वाइंड अप करते हैं और चलते हैं, अपनी राइड पर फोकस करते हैं, अपना दिन बनाते हैं, कोई मसला नहीं।
ओ हो पेट्रोल में लाते हैं।